तो होता रहता है। चक्कर कब आते हैं? लास्ट टाइम तो 2 महीने पहले आया था मुझे चक्कर। 2 महीने पहले? हाँ, तो काफ़ी डेंजर था सर, वैसा कभी नहीं आया मुझे। चक्कर सुबह में बेड से उठने के बाद? हाँ सर, उसी टाइम सुबह में उठा, लेटा तो पूरा लग रहा था घर गिर जाएगा, ऐसा था। गर्दन झुका के ज़्यादा काम करते हैं? हाँ सर, पढ़ते हैं ना तो टेबल नीचे ही रहता है। यहाँ दर्द है तो प्रेस करने से दर्द नहीं है। बिल्कुल ढीला छोड़ दो। थोड़ा सर्वाइकल का इशू हो रहा है आपको, और ज़्यादा गर्दन झुकाने की वजह से या पढ़ने की वजह से पॉस्चर खराब हुआ बनने का। ये जो ऊपर वाला वर्टिब्रा है, ये एक्सिस बोलते हैं, C2, ये मूव किया हुआ है। बिल्कुल गर्दन को ढीला रखिएगा, हाँ, टाइट नहीं करना, ठीक। रिलैक्स, लूज, ऐसे मोड़ के नहीं रखना, मैं अपने आप करूँ तो जैसे लास्ट टाइम चक्कर कब आया? 2 महीने पहले सर। 2 महीने पहले? बहुत डेंजर था सर, लाइफ में पहली बार वैसा आया मुझे। आपका C2 किया है मैंने, और उसको थोड़ा सा रोटेट करके एक्सेस करेंगे। गर्दन झुका के कुछ काम नहीं करना है ज़्यादा, उसका ध्यान रखा करिए। और नेक के लिए कोई एक्सरसाइज बताएंगे, वो करनी होती है, ठीक है। इसको हाथ के मोड़े, हाँ, धीरे छोड़िए, यस, रिलैक्स, लूज, रिलैक्स। गर्दन मूव करके दिखाइए, साइड टर्न करिए, नहीं ऐसे रोटेट करके दिखाइए, दूसरी तरफ, ऊपर नीचे। कैसा लग रहा है? ठीक लग रहा है? अब आपको कुछ एक्सरसाइज बताएंगे नेक के लिए, वो करनी है, और गर्दन झुका के ज़्यादा कुछ काम नहीं करना है, ओके।